भाईजान भारत से उड़ते उड़ते खबर आ रही है कि भारत एयर रेड सायरन का इस्तेमाल कर रहा है। अब इन काफिरों को हमारे जिहादी मिसाइलों के बारे में पहले ही पता चल जाएगा। अब गजनी, गोरी, शाहीन मिसाइल धरी की धरी रह जाएगी भाईजान। या अल्लाह, ये काफिर तो बहुत चालाक निकले। लेकिन कोई बात नहीं, हम भी एयर रेड सायरन का इस्तेमाल करेंगे। हम भी हिंदुस्तान से कम नहीं है। अल्फाक मुला इंशाअल्लाह। आज सुबह सुबह धोए हैं जनाब। अरे धोने को पानी नहीं और बात एयर रेड सायरन की कर रहे हैं। अब हमें हिंदुस्तान के ब्रह्मोस और राफेल से कोई नहीं बचा सकता जनाब। क्यों नहीं बचा सकता? हम भी एयर रेड सायरन का इस्तेमाल करेंगे। कैसे जनाब?